नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे कि जो मल्टीमीटर होती है DT830D, इसमें जो कॉन्टिन्यूसली बीप साउंड होती है वो किस वजह से होती है और कौन सी पार्ट्स खराब होने पर ये बीप साउंड कॉन्टिन्यूसली देता है। तो इसकी लाइव प्रैक्टिकल हम देखेंगे या फिर रिपेयरिंग करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार इसकी प्रॉब्लम दिखा देती हूँ। ये मैंने मल्टीमीटर को बीप रेंज पे दिया और अब मैं दोनों प्रोब को टच करूँगी। आप यहाँ पर देख सकते हो बीप साउंड कंटिन्यूसली हो रहा है। तो गाइस आपने प्रॉब्लम को देख लिया, तो चलिए आप इस मल्टीमीटर को खोलते हैं और इसे रिपेयर करते हैं। तो गाइस मैंने मल्टीमीटर को ओपन कर लिया है। आप चलिए मैं आपको दिखाती हूँ किस वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो R16 जो रजिस्टर है, एक मिनट मैं आपको दिखा रही हूँ। हाँ, ये जो रजिस्टर है ये ख़राब होने पर या फिर जल जाने पर या फिर ओपन हो जाने पर ये प्रॉब्लम आपको आती है। तो गाइस हमें इस रेजिस्टेंस को रिप्लेस करना होगा। अगर आपके पास एसएमडी रेजिस्टेंस हो तो ठीक है, या फिर आप नॉर्मल रेजिस्टेंस भी यहाँ पर लगा सकते हो, लेकिन शर्त इतना है वो 1.3 किलो ओम्स की होना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर और एक बात, अगर आप चाहे तो एक ही रेजिस्टेंस 1.3 किलो ओम्स की आप लगा सकते हो यहाँ पर, लेकिन फिलहाल मेरे पास 1.3 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस नहीं है, इसीलिए मैं दो रेजिस्टेंस को जोड़ के आपस में 1.3 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस बनाऊंगा और यहाँ पर लगाऊंगा, और उस रेजिस्टेंस का वैल्यू होगा 1K एंड 330 ओम्स। इन दोनों रेजिस्टेंस को मैं आपस में जोड़ूंगा और जोड़ के मैं 1.3 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस बनाऊंगा और यहाँ पर लगाऊंगा। तो गाइस आपको रेजिस्टेंस कुछ इस तरह से आपस में जोड़ना होगा, अगर आपके पास 1.3 किलो ओम्स की कोई एक रेजिस्टेंस ना हो तो चलिए गाइस आप एक बार इसकी वैल्यू चेक कर लेते हैं कि ये 1.3 किलो ओम्स बना है या नहीं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने मल्टीमीटर को 20K रेजिस्टेंस में रखा है, और अब मैं इसकी वैल्यू चेक करूंगा और आपको दिखाऊंगा। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो रेजिस्टेंस वैल्यू बिल्कुल सही दे रहा है। अब चलिए आप इसको मल्टीमीटर की सर्किट बोर्ड से जोड़ते हैं। तो गाइस हमने यहाँ पर पुराने वाले रेजिस्टेंस को हटा दिया है। अब चलिए नए जो रेजिस्टेंस है उसको लगाते हैं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिया है कुछ इस तरह से, और आप यहाँ पर देख सकते हो। तो गाइस हमारा काम बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए इस मल्टीमीटर को बंद करते हैं और इसे टेस्ट करते हैं। तो गाइस मैंने मल्टीमीटर को बीप रेंज पे सेट कर दिया है। अब चलिए टेस्ट करने की बारी।